हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो इस वीडियो में बात करने वाला है एसएससी सीएचएसएल 2021 के स्किल टेस्ट के बारे में, जिसका रिजल्ट कुछ ही घंटे पहले आया था। तो उसका एक मैं मिनी एनालिसिस करने वाला हूं। बाकी ये वीडियो जो भी अपकमिंग एस्पिरेंट्स हैं जो टाइपिंग देने वाले हैं या फिर जिन्होंने भी सीजीएल का टाइपिंग दिया है, तो उनका भी कुछ क्वेरीज मैं दूर कर दूंगा। बाकी आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो कुछ ही घंटे पहले जब सीएचएसएल का रिज़ल्ट आया था, तो मैं एक गूगल फॉर्म क्रिएट किया था एंड आपको फिल करने के लिए बोला था। एंड आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने पार्टिसिपेट भी किया इसमें, तो आई एम थैंकफुल टू देम। बाकी अगर इसके एनालिसिस के बारे में बात करूं, तो मेनली जो डाउट था एसएससी सीजीएल के एस्पिरेंट्स को कि वो पैसेज को रीटाइप कर दिए हैं, तो उनका क्या होगा। जो रीटाइप का जो पैसेज है, जो जैसे 2000 की डिप्रेशन था सीजीएल में, तो वो 2400 या 2600 तक कर दिए। तो जो एक्स्ट्रा जो की स्ट्रोक्स है, तो उसको एसएससी काउंट करेगी कि इग्नोर करेगी। तो आज वही चीज़ हम इसमें देखने वाले हैं। तो इसमें जैसा कि आपको पता है सीएचएसएल में 1750 की स्ट्रोक्स करना था, बट यहाँ से आप देख पा रहे होंगे काफ़ी स्टूडेंट्स 2020, 2010, 2000, 2000, 1999 यहाँ से मतलब 1750 करना था, लेकिन 1900 से लेके 2000 तक भी किए हैं। एंड उनका एक्यूरेसी भी उतना कोई, उनको मैं एक्यूरेसी के बारे में भी पूछा था कि आपका एक्यूरेसी लगभग कितना था, तो 98% एंड 98, 97, यहाँ 2-3% शायद ये अपना मतलब एरर परसेंटेज बताना चाह रहा होगा। तो बाकी यहाँ से सबको को लग रहा था कि उनका 98 से 99% का बीच में है। एंड यहाँ से आप रिज़ल्ट देख पा रहे होंगे कि सब कोई ने पास किया है, चाहे वो कोई से भी कैटेगरी से हो, ओबीसी, एससी, ओबीसी, यूआर से भी पास हो रहे हैं, जबकि उनका 2000 तक की स्ट्रोक्स था एंड सीएचएसएल में करना था 1750। तो जो भी रीटाइप कर दिए हैं पैसेज को, दे डोंट नीड टू बी वरीड, क्योंकि उनका जो एक्स्ट्रा जो टाइप किए हैं वो काउंट नहीं होगा। ओनली टिल 2000 तक ही आपका काउंट होगा, सो यू डोंट नीड टू वरी। बाकी अगर लाइन स्किप वालों के बारे में बात करें, तो अगर आप एक लाइन स्किप करते हैं तो नियरली आपका सीएचएसएल में 70 to 80 की स्ट्रोक्स कम हो जाता है। तो सीजीएल में 100 की स्ट्रोक्स अगर आप मिस किए होंगे, तो आपका 90 to 100 की स्ट्रोक्स तक कम हो गया होगा। तो जिनका भी 1900 या 1910, 1920 है, तो उनको डाउट होगा कि उनका क्लियर होगा कि नहीं। तो यहाँ से मैं आपको शो कर दूँ, अगर सीएचएसएल में अगर आपका लाइन स्किप होता है, तो यहाँ से आपका 1670 के अप्रॉक्स में आता है। तो यहाँ से आप देख पाएंगे 1690, 1689, 1683, 1685 सब कोई ने यहाँ पे क्लियर किया है। जिनका भी एक लाइन स्किप हुआ था, तो भी उन्होंने सब कोई ने क्लियर किया है। बस यहाँ पे एक आपको दिखाई दे रहा होगा 82 शिशुपाल यहाँ से फेल हुआ है ओबीसी कैटेगरी में। इनका में भी एक्यूरेसी उतना बढ़िया नहीं रहा होगा। इन्होंने खुद ने भी बोला है कि मेरा एक्यूरेसी 85 के अप्रॉक्स में वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो उनको फेल होना ही था। बाकी अगर बात करें 1596 में भी ये फेल हुए हैं, क्योंकि 1575 तक करना था। ये 99 यहाँ पे बता रहे हैं, बट एक्चुअल में इससे ज़्यादा ही एरर हुआ होगा, 97, 98 तक हुआ होगा इनका। सो ये फेल हो गया। नहीं तो अगर आप यहाँ से देखें, तो अगर आप एक लाइन स्किप भी करते हैं तो भी आप सब कोई क्लियर हो जाएंगे, तो आपको कोई घबराने वाली बात नहीं है। बाकी ये सारा एनालिसिस का पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में कल प्रोवाइड कर दूंगा। आज फॉर्म ओपन है, तो इसमें और भी एंट्रीज आएंगे, तो सब कोई का एंट्रीज एक बार कम आ जाने देता हूँ मैं। अच्छा खासा डेटा हो जाएगा, तो उसके बाद मैं कंपाइल करके इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी आई होप दिस वीडियो वाज हेल्पफुल टू यू। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।